तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। और आज हम आ चुके हैं घास लेके। देख सकते हो आप लोग, यहाँ इसको भी डाल दिया और सामने इसको भी डाल दिया है। और कुछ मौसम गाइस आज हो चुका है बदल जैसा, क्या पता बारिश पड़ जाए। और ठंड भी हो चुकी है। बाकी आपको दिखाते हैं जाके कि कैसे क्या माहौल आज का कैसे है। बाकी आप लोग देख सकते हो मौसम ख़राब हो चुका है। और हम गाइस सामने गए थे घास लेने, इसके पार, जो इसके पार है। बाकी गाइस आप हमारे साथ बने रहें। और इसको भी देख सकते हो कैसे लगा हुआ खाने को। बाकी आपको हम ऐसे ब्लॉग बना के बताते रहेंगे। धन्यवाद।